अस्सलाम वालेकुम, आदाब। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूँ आप सभी दोस्त अच्छे होंगे। आपका अपना हेल्थ ब्यूटी चैनल में आपका मैं स्वागत करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ। दोस्तों, आज आपको हम बताएंगे बदलते मौसम में कुछ बीमारियों के बारे में। बदलते मौसम में बीमारियाँ, जैसे कि आप सभी दो भाई जानते हैं, बरसात के बाद अक्सर ज़्यादा दिन में कुछ गर्मी और रात में कुछ सर्दी होती है। उसमें छोटे या बड़ों को, खासकर स्पेशल बच्चों को वायरल फीवर हो जाता है। वायरल फीवर मौसम का चेंज होना ही वायरल होता है। वायरल में नज़ला जुखाम होना आम बात, गले में खराश होती है, नाक से पानी आता है, किसी किसी भाई की नाक बिल्कुल ठस हो जाती है, सर में दर्द हो जाता है, आंखें लाल हो जाती है, आंखों से भी पानी आने लगता है, नाक से भी पानी आने लगता है, सर में बहुत पेन, पावरफुल दर्द हो जाता है, बर्दाश्त नहीं हो पाता, गले में कफ जम जाता है, आवाज़ नहीं निकल पाती। दोस्तों, आप ऑफिस जाते होंगे, ऑफिस में भी आप अपना काम नहीं कर पाते, आपकी बॉडी में पेन होना शुरू हो जाता है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे एक मेडिसिन के बारे में जो आपकी इन बीमारियों के लिए बहुत ही कारगर और अच्छा फॉर्मूला है। दोस्तों, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं हमदर्द कंपनी का जोशीना हर्बल टॉनिक है। दोस्तों, आपके कफ, कोल्ड, खांसी और नज़ला और जुखाम में दोनों में काम करता है। 100 ml का आता है, 50 से 60 रुपये में आपको कहीं भी किसी भी केमिस्ट से मिल जाएगा। आप इसको वहाँ से ले लीजिएगा। आप इनकी देख रहे हैं एक छोटा पाउच रखा हुआ है स्वालीन, ये भी हमदर्द कंपनी का है। इसमें टैबलेट फॉर्म आती है और ये जोशीना है, इसके अंदर लिक्विड आता है। दोस्तों, हम इसकी डोज के बारे में अगर बात करें, एडल्ट 15 साल से ऊपर के एडल्ट को, 15 साल से ऊपर को इसकी दिन में 3 बार डोज देनी है। 15 ml सुबह, 15 दोपहर, 15 शाम में, यानी कि 3 चम्मच सुबह, दोपहर, शाम गर्म पानी में डाल के, हल्का गर्म पानी लीजिएगा, उसमें डाल के इसका इस्तेमाल करिएगा। जोशीना एक लिक्विड है। इस लिक्विड के 10 मिनट बाद आप स्वालीन का पाउच इसके बराबर में है, इस स्वालीन की 2 टैबलेट मुंह में डालिए, उसको धीरे धीरे चूसते रहिएगा। जब आप स्वालीन की टैबलेट मुंह में डालें और उसको चूस के क्लियर हो जाए तो उसके बाद आप हल्का गुनगुना पानी पी लीजिएगा। इस टैबलेट को चूसने से आपके गले में जमा हुआ कफ हट जाता है, आपकी आवाज़ सही निकलने लगती है, आपकी आवाज़ झुझराती नहीं है, आपकी आवाज़ सही हो जाती है। जिन मेरे भाइयों को काफ़ी पुराना नज़ला जुखाम से परेशान है, एक बार वो ज़रूर इस्तेमाल करें, आपको बहुत अच्छा आराम देगी, बहुत फ़ायदा होगा। खासकर स्पेशल में जो बच्चों को न वायरल फीवर हो जाता है, मौसम बदल जाता है। दोस्तों, हमारी एक मेडिकल लाइन में बोलते हैं RTI, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, जिसमें ये दोनों चीज़ें बहुत अच्छा काम करती है, बहुत ही अच्छा। दोस्तों, एक रिक्वेस्ट आपसे, दिली रिक्वेस्ट, मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट में भी अपनी बातें लिख दीजिएगा। दोस्तों, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा, ताकि शेयर करने से ये फ़ायदा होता है, आपके जो दोस्त है, फ्रेंड है, रिश्तेदार है, ये वीडियो उनके पास चली जाएगी और उनको भी इससे बहुत फ़ायदा होगा। दोस्तों, रेड कलर में आप देख रहे हैं सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उसको दबा दीजिएगा। सब्सक्राइब के बराबर में बेल आया हुआ है, बेल की घंटी बनी हुई है, उसको भी आप दबा दीजिएगा। जब भी हम अपना कोई लेटेस्ट वीडियो बनाएंगे, आपके तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। सब्सक्राइब करने से आपका ये फ़ायदा होगा। दोस्तों, आज हम जो ये वीडियो लाए हैं आपके लिए, जैसे आप देख रहे हैं, व्हाट्सएप पे कुछ मेरे फ्रेंड्स जुड़े हुए हैं, उनकी रिक्वेस्ट पे ये वीडियो बनाया गया है। हम
ताकि आप लोगों को भी, और मेरे जो फ्रेंड है, आप भी मेरा एक परिवार है, आप लोगों को भी इसका बहुत फ़ायदा हो। दोस्तों लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा। दोस्तों हम आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियो लाएंगे, और जिस भाई को कोई बीमारी परेशानी हो तो कमेंट में लिख दीजिएगा। आपका छोटा भाई कोशिश करेगा आपकी उस बीमारी का समाधान करने के लिए। ओके दोस्तों, ठीक है, हैव अ नाइस डे।